हेलो दोस्तों, एसजी मेडिसिन यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। बीमारी और मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आइए हम लोग बात करते हैं टस्क्यू एक्स प्लस और टस्क्यू एलएस सिरप के बारे में। यह सिरप में क्या अंतर है और किस तरह से काम करते हैं, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इसका उपयोग हम लोग किन किन बीमारियों में करते हैं, यह दवा कैसे काम करता है, यह दवा कैसे डोज लेते हैं, इसके कितने साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसे कब हमें लेना चाहिए या कब नहीं लेना चाहिए, ये सारी बात इस वीडियो में हम चर्चा करें। इसका कॉम्पोजिशन टस्क्यू प्लस में 10 ml में एमरॉक्सिल 15 mg और गुआइफेनस में 50 mg और टर्बुटानाइन में 100 mg मिला हुआ होता है। दूसरा टस्क्यू एलएस सिरप, इसका कॉम्पोजिशन एमरॉक्सिल 30 mg, लीवोसल्बुटामोल 1 mg और गुआइफेनस 50 mg मिला हुआ होता है। यह दोनों सिरप में ज़्यादातर एक ही बीमारी पर काम करते हैं और भी अलग अलग बीमारियों पे यह दोनों सिरप अलग अलग काम होते हैं। इसका ज़्यादातर मुख्य रूप से बलगम को पतला करना होता है। आइए इसके बारे में हम लोग जानकारी लेते हैं कि यह दवा कैसे काम करता है। यह खांसी में उपयोग होता है और नाक और श्वसन नली में जो बलगम जम जाते हैं उसे पतला करता है और आसानी से वह बाहर निकल जाते हैं। और सर्दी और खांसी की वजह से आँख में जो पानी आते हैं उसकी समस्या को भी यह ठीक करता है। यह दमा रोग को ठीक करता है, अस्थमा को ठीक करता है, ब्रोंकाइटिस को ठीक करता है और किसी भी प्रकार के एलर्जी को ठीक करता है। नाक और गले में घरघराहट होते हैं उसे भी यह दवा ठीक करता है और फ्लू को ठीक करता है, सर्दी जुकाम को भी ठीक करता है और भी कई तरह के प्रकार के खांसी को यह ठीक करता है। इसका मुख्य रूप से जब कोई बच्चे या सियान या पेशेंट ज़्यादातर गले में या चेस्ट में घरघराहट महसूस होते हैं, इसमें बहुत अच्छा काम करता है सिरप। इसे लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करके ही यह सिरप को लें। इसका डोज 10 ml सुबह और 10 ml रात को लिया जाता है। 12 साल से अधिक बच्चे के लिए खाना खाने के बाद 5 ml सुबह और 5 ml रात को दिया जाता है। यह दवा जब भी ले तो अपने डॉक्टर से सलाह पर ही ले, क्योंकि इसके नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि कब्ज बनना, लूज मोशन होना, चक्कर आना, शरीर में दाना निकलना, आँख में जलन होना और भी कई तरह के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। यह दवा सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध होते हैं। यह दोनों दवा को डॉक्टर अपने समझ से प्रिस्क्राइब करते हैं या किसी पेशेंट या बच्चे को कंडीशन को देखकर यह दवा को देते हैं। और यह मैं वीडियो बनाता हूँ जो केवल जानकारी के लिए बनाता हूँ। ऐसा नहीं कि आप अपने मन से दवा को या किसी भी प्रकार के जो हम लोग बताते हैं उस दवा को सेवन ना करें। और ये जब भी दवा सेवन करें तो अपने डॉक्टर से सलाह पे ही इस